तो ट्राई करते हम 3, 2, 1 गो। जब बनाना था तो किसी अमीर घर का प्रोडक्ट बना था, इस गरीब घर का क्यों बनाया भाई? रूपा की फीलिंग आ रही है। अरे रूपा मुझे छोड़ के। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे MR वर्ल्ड मेंस चैनल में। आज हम लोगों का चैलेंज है, हमारे मतलब आपको मत सिखा, यानी कि आप लोगों का क्या बोला तूने? क्या चैलेंज है? चला यार, हाँ कमेंट में देखा। झूठ बोल रहा है। क्राइम चैलेंज। अब आए ना लाइन पे। रोने का चैलेंज, सही बोला ना? तो ट्राई करता हूँ मैं रोने का। चल झूठा। किस चीज पे रो यार, फीलिंग ही नहीं आ रही। पर रोना तो पड़ेगा भाई, आप लोगों की वजह से, आप लोगों के लिए। पांचवी गर्लफ्रेंड रूपा। के नीला, मेरे मामा की खास दोस्त की बेटी। हाय रूपा, ना लिया। रूपा रूपा तू मुझे छोड़ के क्यों चली गई यार? रूपा यार, मेरे पास पैसे नहीं थे और दिल कितना बड़ा था भाई, छोड़ के चली गई यार। अब यार वो रंडी थी यार, उसको देख के। रंडी तेलुगु क्या रोना है? अपनी किस्मत पे रो लेता हूँ क्या दोस्तों, अपनी किस्मत पे ही रो लेता हूँ। फकीर आदमी, फकीर आदमी। 1 hour later. हे भगवान, हे भगवान, भगवान नहीं दिख रहे, सूर्यदेव दिख रहे। सूर्यदेव, ये क्या है? मुझे ऐसा क्यों बनाया भाई? मुझे बनाना था तो किसी अमीर घर का प्रोडक्ट बना था, इस गरीब घर का क्यों बनाया भाई? रूपा की फीलिंग आ रही है। अरे रूपा मुझे छोड़ के ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। क्यों चली गई भाई? ऐसा क्यों किया तूने? सही में दोस्तों, मैंने ट्राई किया, जितना फीलिंग आया उतना रो पाया। तो आप लोगों भी घर पे रोने का ट्राई जरूर करिएगा। अभी दूसरा चैलेंज लेते हैं हम। अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना है। तो ट्राई करते हैं हम 3, 2, 1 गो। एक सेकंड, रियल लानी है हमको, ठीक है? आ जाएगी। ओके, 1 भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। आ भी यार। 2 सॉरी गाइस, असली मतलब क्या गंदा आदमी है। ठीक
गाइस कितना हुआ गाइस 7 हो गया गाइस बहुत मुश्किल है पर करूंगा मैं गाइस अपना एक लाइक करिए सही है 7 हुआ कितना बाकी 8 9 10 3 बाकी आजा आजा ऐसे एक सेकंड हाँ वेट करो थोड़ा गाइस स्किप मत करो अरे यार लास्ट ही है ना क्या कर रहे हो यार क्या बोल रहा है तो दोस्तों अभी मैं गया अपने तबेले में मतलब भैंस का तबेला है उसमें तो उधर देखा भैंस क्या कर रही थी खा रही थी गाय तो उससे आइडिया आया कि मैं भी खा सकता तो ये लाया हूँ मैं ज्यादा नहीं खाऊंगा बस ये 1 2 3 4 5 घास के टुकड़े और मैं इसको खत्म करने वाला हूँ ओके इसको पहले धो डालता हूँ ये पानी है आपने कभी देखा नहीं होगा ओके ये इसको क्या बोलते हैं बोलना घास हमारे यहाँ घास ही बोलते हैं अरे यार गाइस लग रहा है यार गाइस एक गिर गया दूसरा सॉरी गाइस गाइस अभी 2 ही बचे फटाफट खत्म करता हूँ दोनों को बहुत ही क्या बोलूं यार बाद इसका ये खाते देखना मुझे मैन वर्सेस वाइल्ड की याद आ गई तो मैं अक्सर वीडियो देखा करता रहा ओके एक सेकंड गाइस तो चबाना ज्यादा पड़ता है इसको कभी खाया नहीं आदत नहीं इसकी सॉरी गाइस इसको खाते तो बाबा निकालनी पड़ती वरना पाचन नहीं मेरे प्यारे दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा आप लोग जरूर कमेंट करिएगा और तब तक के लिए बाय नहीं सब्सक्राइब कर देना ठीक है और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जैसे ही नया वीडियो आएगा आपके स्क्रीन के ऊपर आ जाएगा तो दोस्तों और कुछ नहीं बस थैंक यू और लास्ट तक वॉचिंग
है